दादी रोज घर का सारा खाना अकेले खा लेती और फिर गुस्से में बेचारी गाय पर चिल्लाती। गाय चुपचाप खेत में गई, एक सेब का पौधा लगाया और उसमें ढेर सारा पानी डाला। कुछ दिनों बाद वो पौधा बड़ा होकर मीठे मीठे सेबों से भर गया। गाय ने सेब तोड़े, टोकरी में भरकर दादी को दिए, पर दादी ने बिना सोचे सारे सेब खाने लगी। गाय बस खामोश देखती रही, उसकी आंखों से आंसू गिर पड़े। इस गाय के लिए लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है,